हेलो मिस्टर आरिफ जी, प्लीज पिकअप द कॉल। आपका आने वाला फोन की घंटी बहुत ही देरी से बज रहा है। कृपया आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठाइए और उनसे बात कर लीजिए। आरिफ जी प्लीज पिकअप द कॉल। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठाइए और उनसे बात कर लीजिए। किसी ने आपको तहे दिल से याद कर रहा है मिस्टर आरिफ जी, प्लीज पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल।